www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لا تزال قدما ابن آدم يوم القيامة عند ربه تبارك وتعالى حتى تسأله عن خمس عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ما عمل فيما علم أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور معزز خواتین, مائیں, بہنیں اور بیٹیاں, حق تعالیٰ جل شانہ و من والوں کا انتہائی کرم, اس کا فضل, اس کا احسان ہے کہ اس مالک نے آج تک میں ہمارے 17 روزوں کو بخوبی و بحسن خوبی اختتام پذیر فرمایا. اللہ کرے کہ آئندہ بھی ہمارے ماں بقایا جو رمضان کے ایام ہیں وہ بحسن خوبی پورے ہو, اور اسی طرح اللہ کے اعمال کو ادا کرتے ہوئے ہمارا رمضان مکمل ہو. جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا دائمہ مستمر عطا فرمائے. میں نے اس وقت جو حدیث شریف پڑھی ہے وہ بہت ہی اہم حدیث ہے. میں پہلے اس کا ترجمہ کر دوں اور آج اس حدیث شریف کے پہلے جز پر کچھ گفتگو کروں گا. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تزال قدما ابن آدم, آدم کی اولاد کے قدم قیامت کے دن نہیں ہٹ پائیں گے, من عند ربه تبارك وتعالى, اپنے رب کے پاس سے, جب تک کہ حتی تسالوه عن خمس, اس کو 5 سوال نہ ہو جائیں اور وہ 5 سوالوں کا جواب نہ دے دیں. پہلا سوال ہوگا عن عمره, اس کی عمر سے متعلق سوال ہوگا, فی ما افنا, کہ تو نے اپنی عمر کو کہاں فنا کیا, کہاں لگایا, کہاں ختم کیا. دوسرا سوال ہوگا وان شباب ہی فی معبلا ہو, تو نے اپنی جوانی کو کہاں استعمال کیا. تیسرا سوال ہوگا وان مال ہی من اين اقتصبه وفي ما انفق, اپنے مال سے متعلق کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. اور پانچواں سوال ہوگا ان علم ہی فی ما عمل ما عمل فی ما علم, کہ ہم نے جو تمہیں علم دیا تھا اس علم پر کتنا عمل کیا, جو علم تم نے حاصل کیا تھا وہ ہماری طرف سے تھا اس پر تم نے کتنا عمل کیا. میں ان پانچوں سوال میں جو پہلا سوال ہے اس پر کچھ باتیں آج عرض کروں گا. ان عمره فیما افنا ہو, عمر سے متعلق سوال ہوگا کہ اپنی عمر کو تم نے کہاں گوایا, کہاں لگایا, کہاں فنا کی. زندگی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے جو حق تعالیٰ جل شانہ نے ہمیں عطا فرمائی. کہاں بچپنا تھا ہمارا اور کہاں پھر حق تعالیٰ نے ہمیں کچھ عمر دی اور اس کے بعد علم دے کر کے پھر ہم جوان ہوئے, اور رفتہ رفتہ ہماری عمر بڑھنے لگی اور عدم سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں وجود دیا, اور وہ بھی بغیر اپلیکیشن اور بغیر درخواست کے. میں نے اور آپ نے اپنے رب کریم کو اپنی پیدائش سے قبل کوئی درخواست نہیں دی تھی کہ اللہ تو مجھے دنیا میں وجود دے, تو دنیا میں مجھے پیدا کر. اس رب کریم نے انعام کر کے, احسان کر کے, فضل فرما کر مجھے اور آپ کو دنیا کے اندر پیدا کیا.
तो ये जिंदगी, ये उम्र, ये लम्हात बहुत कीमती है जो अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाए। फिर एक मिसाल से समझे कि जब एक इंसान को यूं कह दिया जाए कि कल को तुम्हारा इख्तिताम है और दुनिया से खत्म होना है, तो वो अपने इन 24 घंटों को किस तरतीब से गुजारेगा कि उसका एक मिनट भी जाये नहीं होगा। आप पूछिए जिनको सजाए मौत सुनाई जाती है, उन पर जो अफसरान होते हैं, आप उनसे पूछिए कि उसकी जिंदगी कैसे वहां गुजरती है। उसको जब ये पता है कि अब 24 घंटे के बाद मुझे इस दुनिया से रुखसत होना है, तो वो अपना एक मिनट भी जाया करना नहीं चाहता, हत्ता कि अगर उसको चाय पेश की जाए तो वो मना कर देता है, उसको खाना पेश किया जाए तो वो मना करता है। न वो खाने में वक्त गुजारता है, न चाय में वक्त गुजारता है, वो अपने रब की यादों में वक्त गुजारता है, अपने अल्लाह की यादों में वक्त गुजारता है, अपने मालिक की यादों में, हत्ता कि रात में सोता भी नहीं, उसको नींद नहीं आती। ये जरूर है कि जहां उसको मौत का खौफ है, वहां ये भी तो है कि ये मेरे लम्हात अब दोबारा मुझे नहीं मिलेंगे, बस खत्म। तो जब एक सजाए मौत वाले इंसान अपने 24 घंटे को एक लम्हे को जाये नहीं होने देता, तो रब्बे करीम ने भी मुझे और आप को कुरान करीम में जगह जगह ये मुतनब्बे किया है कि मौत तुम्हें आने वाली है, और किस वक्त आएगी उसका कोई इल्म अल्लाह ताला ने हमको नहीं दिया। अयनमा तकूनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, शीशा पिलाई हुई दीवार में भी तुम रहोगे, मौत वहां भी पहुंचेगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फरमाया इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतुन, पैगंबर आपको भी मौत आ रही है और इन लोगों को भी मौत आएगी। ثم انكم يوم القيامه عند ربكم تختصمون, ये जो कुफ्र शिर्क और ईमान की जो बहसें करते रहते हैं, इसमें सही और गलत का फैसला कयामत के दिन हो जाएगा कि सही कौन है और गलत कौन है, तौहीद वाला कौन है, बागी कौन है। तो इन्नका मय्यतुन कहकर इशारा किया कि जब साहिब शरीयत अला साहिब सलातु वस्सलाम पर जब मौत का झटका है, तो फिर दुनिया को भी मरना है। फिर ये कि कब मरना है, मौत जरूर है मुझे और आपको, कोई इंसान ऐसा नहीं कि जिसको मौत नहीं आती, मरना है, ये मुत्तफक अलैह मसला है। लेकिन मौत कब आएगी तआला ने उसको नहीं बताया। इन अल्लाह इंदहु इल्मुस सा व युनज्जिलुल गैफ व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम मादा तक्सबु गदा व मा तदरी नफ्सुम बि अय्यि अर्दिन तमूत इन अल्लाह अलीमुन खबीर, कयामत का इल्म अल्लाह ही के पास है। इन अल्लाह इंदहु इल्मुस सा व युनज्जिलुल गैस, बारिश कहां बरसेगी, कितनी बरसेगी, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। गैस जब कुरान बोलता है तो उससे बारिश मुराद होती, और जब मतर का लफ्ज कुरान बोलता है तो उससे अजाब मुराद होता है। वामतरना अलैहिम मतरा फसा मतरुल मुंदरी, व युनज्जिलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहाम, मां के पेट में बच्चा है या नहीं है, लड़का है या लड़की, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। वयअलमु मा फिल अरहाम, एक सतही सवाल इसके ऊपर होता है कि आप आज की टेक्नोलॉजी, आज की सोनोग्राफी, आज का अल्ट्रासाउंड, यह तो बता देता है कि यह लड़का है या लड़की, मेल है या फीमेल, और कुरान का दावा है कि अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। इसका जवाब यह है कि हत्ताला जल्ला शानहू व मनवालहू का दावा तब है जब नुतफा जा रहा है। अब ये नुतफा जाये होगा, बर्बाद होगा, इस्काट होगा, गिर जाएगा, या इससे कुछ बनेगा, और बनेगा तो क्या बनेगा, लड़का या लड़की, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। और तुम्हारे सारी मशीनें जो बता रही है वो बन जाने के बाद बता रही, बन जाने के बाद कोई कमाल नहीं है, असल तो इससे पहले कमाल है। हत्ताला का दावा बिल्कुल शुरू का है, जब नुतफा जा रहा है, जब मनी का कतरा जा रहा है, उससे मुताल्लिक अल्लाह कहता है वमा तदरी नफ्सुन, कोई नहीं जानता इसको, मा फिल अरहाम, यानी रहम में क्या होने वाला है इस नुतफे का, इस कतरे का, वो अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। तो जो कुछ मशीनों ने बताया वो बाद में बताया, जबकि वो मुकम्मल हो गया, बस उसमें तो सिर्फ एक पर्दा है चमड़ी का, और उसके ऊपर से मशीन ने बता दिया
लेकिन जब कुछ नहीं था उस वक्त दुनिया की कोई मशीन नहीं बता सकती, और कयामत का सवेरा हो जाएगा कि जाने वाले नुस्खे से मुतालिक कयामत तक कोई मशीन नहीं आ सकती कि जो बता दे। ये कुरान करीम का दावा है। वयालम उमा फिल अरहाम वमा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा, और तुझे ये भी मालूम नहीं कि कल क्या होने वाला है। बिल्कुल सही है, कल क्या होने वाला है हमें कुछ पता नहीं। कल मौत होगी, हयात होगी, तूफान होगा नहीं होगा, मसाइब होंगे, खुशियां होंगे, गमी होगी, खुशी होगी, अमीरी होगी, गरीबी होगी, बीमारी होगी, सेहत होगी, कुछ पता नहीं। एक इंसान अच्छा खासा शाम में होता है और दूसरे दिन उसकी मौत की खबरें आती है। आज देख लीजिए कितने वाकयात ऐसे हो रहे हैं कि आज बातें कर रहा है और रात 2 बजे फोन आ रहा है कि आपके आदमी का इंतकाल हो गया, मौत हो गई। वमा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत, किस जमीन में तू मरने वाला है अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। आप देख लीजिए कि इंसान की तमन्ना कहां मरने की होती है और वो कहां जाकर के मर जाता है। ये अल्लाह का दावा है। ये 5 चीजें हैं जिसको अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, हत्ता के नबी भी नहीं जानते। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इसका इल्म नहीं दिया गया, और यही वो बात है इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्सा, कि जब जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदीसे जिब्रील में जो सवालात किए थे, उन सवालों में एक सवाल ये था, मसलन मल ईमान, मल इस्लाम, मल एहसान, उसमें एक सवाल ये भी था, मतस्सा कयामत कब कायम हो। हजरत ने जवाब दिया, मल मसूल वनहा बिआलम मिन अस्साय, जिब्रील तुम्हें पता नहीं तो मुझे भी पता नहीं, मैं मसूल हूं तुम साइल, अगर तुम्हें इल्म नहीं तो मुझे भी नहीं। और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तेदलाल में इस आयत को पढ़ा, इन अल्लाह इंदहु इल्मुस्सा व युनज्जिल अल-गैस। इस आयत पर एक सवाल और होता है, वो ये कि इसमें तो सिर्फ गैब की चीजें 5 ही बयान की गई, मगीबात खमसा है सर, कयामत का है, बारिश, मां के पेट में क्या है, कल क्या होने वाला है और मौत कहां आई। हालांकि गैब की बातें तो बेशुमार है, अल्लाह आलिमुल गैब व शहादा है, उसकी बहुत बड़ी फहरिस्त है गैब की, यहां तो 5 ही बातें बयान की गई। हजरात मुफस्सिरीन ने इसका जवाब दिया कि सारे मगीबात जो हैं वो चूंकि कुरान एक जामे कलाम है, इसलिए तमाम गैब की बातों को इस आयत के उसूल में बंद कर दिया गया है। इसलिए कि या तो उन गैब का ताल्लुक मकान से होगा या जमान से होगा, मकान का मतलब जमीन से होगा या जमाने से होगा, और फिर जमाने से मुताल्लिक है तो जमाने 3 हैं, माजी यानी गुजरा हुआ जमाना, हाल यानी मौजूदा जमाना, और आइंदा यानी मुस्तकबिल जो जमाना आ रहा है। ये तीनों मगीबात जो है ये इस आयत के अंदर दाखिल है, तो माजी के गैब की बातें भी इसमें आ गई, हाल की गैब की बातें भी इसमें आ गई, आइंदा की गैब की बातें भी इसमें आ गई, तो ये तमाम जमाने के जितने गैब थे वो भी आ गए, और मकान और जमीन के एतबार से जितनी गैब की बातें हैं वो भी आ गई। अल्लाह ताला ने ये जो फरमाया कि बिअय्यि अर्दिन तमूत, किस जमीन में तू मरने वाला है, इशारा कर दिया इस बात की तरफ कि जमीनी और मकान के एतबार से जितनी गैब की बातें हो सकती है मैं ही जानता हूं, और उसके अलावा जो इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्सा व युनज्जिलुल गैब व यालमु मा फिल अरहाम वमा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा, इसके अंदर जमाने को बयान किया, कल क्या होने वाला है मुस्तकबिल, कयामत कब आएगी यह भी मुस्तकबिल है, इस वक्त मां के पेट में क्या है हाल है, और उसी के जिम्न में जब हाल और मुस्तकबिल आ गया तो गुजरा हुआ जमाना तो बतरीके औला आ गया, इसलिए अल्लाह ने इन चारों चीजों के अंदर माजी के गैब को भी बयान कर दिया, हाल के गैब को भी बयान कर दिया, मुस्तकबिल के गैब को भी बयान कर दिया, और इस जामे आयत के अंदर यह बता दिया सारी गैब की बातें चाहे जमीन से मुतालिक हो या जमाने से मुतालिक हो, और जमाना चाहे माजी हो, हाल हो, मुस्तकबिल हो, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। तो ये जामे आयत है। बहरहाल मेरे भाई और मेरी बहनों, उम्र एक बेहतरीन अल्लाह ताला की नेमत है जो अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई है।
یہ عظیم المرتبت نعمت ہے، لیکن افسوس صد افسوس کہ اس عمر کو اچھے کاموں میں لگانے کے بجائے ہم نے اس عمر کو ضائع کر دیا. ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے فلم بینی میں، ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے بیکار کی باتوں میں، ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے لایعنی باتوں میں، ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے فیس بک پر، ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے واٹس ایپ پر، ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے گندی تصویروں کے دیکھنے پر، ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے غلط کاموں کے کرنے پر، غلط وساویس پر، غلط خیالات پر، غلط زندگی پر. ہماری عمر اسی طرح ضائع ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ خواہشات میں ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے، من چاہی زندگی میں ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے، رب چاہی زندگی میں ہماری عمر ضائع نہیں ہو رہی. من چاہی زندگی میں یعنی نفس جو چاہتا ہے اسی پر ہماری عمر ضائع ہو رہی ہے. میں ایک مثال دوں، معاف فرمائیں، کچھ عبادت کرتے اور کچھ نہیں کرتے، یہ کچھ جو عبادت کرتے ہیں وہ بھی من چاہیے، اس لیے کہ نفس کو جو اچھا لگا وہ نفس نے کیا. معلوم ہوتا ہے جو عبادت کی جاتی ہے وہ رب کے لیے نہیں کی جا رہی ہے، خواہشات کے اوپر کی جا رہی ہے. اگر رب کی چاہت کے اوپر ہم کرتے تو خدا پاک کی قسم ہم ساری عبادت کرتے، کوئی عبادت ہم سے نہ چھوٹی، اس لیے کہ رب نے جتنی باتیں بیان فرمائی ان تمام کاموں کو ہم کرتے. لیکن کچھ کرنا اور کچھ نہ کرنا، معلوم ہوتا ہے کہ نفس کو جو اچھا لگا وہ کیا اور نفس کو جو برا لگا ہم نے اس کو چھوڑ دیا. تو حقیقت یہ ہے، مثلا یہ ہے کہ میں نے سخاوت کی، لیکن اس سخاوت کے اندر میرا نفس اپنی ریاکاری، اپنی شہرت، اپنا سمعہ، اپنا دکھاوا چاہتا تھا، اس لیے میں نے کیا. معلوم ہوتا ہے کہ میری سخاوت رب کریم کے لیے نہیں ہوئی، میری سخاوت اپنے نفس کے لیے ہوئی. میں نے کسی وقت نماز پڑھی، وہ اس لیے پڑھی ہے کہ فلاں صاحب مجھ کو دیکھ رہے ہیں، وہ آئے ہوئے ملنے کے لیے، مجھے ان کے سامنے اپنی نماز توازو والی بتانا ہے، عاجزی والی بتانا ہے، انکساری والی بتانا ہے، خشوع اور خضوع والی بتانا ہے، اس لیے میں نے اپنی نماز کو طویل کر دیا. اگر وہ نہ ہوتا تو اس صورت میں میں اس طرح کی نماز نہ پڑھتا. معلوم ہوتا ہے کہ میری نماز یہ خواہشات کے تابع ہوئی، نہ کہ اللہ کی مرضی کے تابع ہوئی. تو حقیقت یہ ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں کہ جو عمر اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی ہے وہ اتنی زبردست عمر ہے کہ اس عمر کی بجائے شکر گزاری کے ہم ناشکری میں پڑے ہوئے ہیں. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے کسی نے سوال کیا، چونکہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے شکر کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں بیان فرمایا، اشکر آل داؤد شکرا، یہاں آل کا لفظ زائد ہے، اے داؤد تم شکر ادا کرو، اے داؤد تم شکر ادا کرو. تو فرمایا کہ رب کریم میں تیرا شکر ادا کروں، تو اس شکر کی ادا کرنے کی توفیق بھی تو نہیں دی، اگر تو توفیق نہ دیتا تو میں شکر کیسے ادا کرتا، تو اب اس کے لیے میں کیا کروں. اس لیے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ساری زندگی شکر کرتے رہو، اللہ کا شکر ادا ہو ہی نہیں سکتا. اس پر داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر میرے بدن کے ہر بال کو دو زبانیں دی جائے، صرف عضو کی بات نہیں کر رہا ہوں، حضرت فرماتے ہیں داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، چونکہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کثیر الذکر تھے، بہت ذکر کرتے تھے، بہت تلاوت کتاب کرتے تھے. آپ سے متعلق آتا ہے کہ تعالیٰ نے بہترین آواز بھی عطا فرمائی تھی. آپ سے متعلق آتا ہے کہ آپ زبور کی خوب تلاوت کرتے تھے. آپ سے متعلق لکھا ہے کہ آپ اپنی سواری کو سجانے کا حکم دیتے تھے، یعنی کہیں سفر ہوتا تھا میری سواری تیار کرو، اور جب سواری تیار کی جاتی تھی اتنے میں زبور کو پوری کر لیا کرتے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات گزرے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام سے گزرے، حضرت ابو موسیٰ اشعری اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن پڑھتے سنا. دوسرے دن ابو موسیٰ اشعری کو فرمایا، ابو موسیٰ تم بہت اچھا قرآن پڑھ رہے تھے، اور اس کے بعد فرمایا مزمار من مزمار آل داؤد، تمہیں وہ آواز ملی ہے. اگر میں آج کل کی اصطلاح میں اس کا ترجمہ کروں اس حدیث شریف کا، تمہیں وہ ساز ملا ہے جو داؤد علیہ السلام کو ملا تھا، وہ گلے کی گنگناہٹ تمہیں ملی ہے، وہ بہترین آواز تمہیں ملی ہے جو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو ملی تھی. تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام بہترین
किताब कुरान के अपने नाजिल शुदा अल्लाह की किताब को पढ़ने वाले थे और कसरत से किताब अल्लाह की तिलावत फरमाते थे। किताब अल्लाह से मतलब जबूर की आप तिलावत फरमाते थे और जबूर में अहकाम तो वही थे जो तौरात के थे, अलबत्ता जबूर में अस्कार ज्यादा दिए गए थे, जिक्र ज्यादा दिया गया था अल्लाह जल्ला शानहू का। तो मैं ये कह रहा था कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे हर बाल को दो जबान दी जाए और सारी जबाने अल्लाह के शुक्र में मौत तक लग जाए तो भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं हो सकता। आप अंदाज लगाएं कि मेरे आपके बदन में कितने बाल हैं, कितने बाल हैं, हर बाल को दो जबान मिले फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं हो सकता, तो फिर शुक्र कैसे होगा अल्लाह का, कैसे होगा? अल्लाह का शुक्र होगा अल्लाह की इताअत से, सिर्फ लफ्ज़े शुक्र बोलने से नहीं, सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह बोलने से नहीं, अल्लाह की इताअत से अल्लाह का शुक्र अदा होगा। उसने फरमाया नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ेंगे जिस्म का शुक्र अदा हुआ। उसने कहा सदका करो, माल का शुक्र अदा होगा। उसने कहा अपनी जबान से मेरा जिक्र करो, तौबा करो, ये जबान का शुक्र अदा हुआ। उसने कहा अपनी आंखों के जरिए से गलत ना देखो और सही देखो, ये अल्लाह का शुक्र अदा हुआ। उसने कहा अपने दिमाग और अपने दिल से सही सोचो, गलत ना सोचो, ये अल्लाह का शुक्र अदा, ये है शुक्र, इसको कहा जाता है अल्लाह का शुक्र। हकीकत ये है कि बहुत सी मर्तबा होता तो यह है कि मैं मेरी जबान से शुक्र के अल्फाज तो बोलता हूं लेकिन दिल मेरा शुक्र से खाली होता है, इसलिए कि इताअत नहीं है, फरमाबरदारी नहीं है, अल्लाह ताला की तरफ रुजू नहीं है। और उसकी वजह क्या है? हुब्ब दुनिया ने हमको अल्लाह से गाफिल कर दिया, दुनिया की मोहब्बत ने हमें अल्लाह से गाफिल कर दिया। ना अल्लाह से ताल्लुक है, ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक है, ना शरीयत मुतहरा से कोई लगाव है, कोई ताल्लुक है, कोई मोहब्बत है, ना दिल नमाजों में लग रहा है, ना तरावी में लग रहा है, ना अल्लाह की तरफ हम मुतवज्जे हैं, बस सारी नमाजें हमारी ख्यालों में गुजरती है। जिसको उठा करके पूछो वो आवाम हो या खवाज हो, सभी का एक ही रोना है कि हमारा जी नमाज में नहीं लगता, हम ख्यालात में है। क्यों ऐसा हो रहा है? वजह उसकी ये है कि हुब्ब दुनिया ने हमें बर्बाद कर दिया, दुनिया की मोहब्बत दिलों में इतनी रासिक हो गई, इतनी उतर गई कि अब दुनिया ही की सोच चलने लगी। जाहिर सी बात है जिससे मोहब्बत होती है उसी के ख्याल चलते हैं, ये एक मुसलमा वाकया है कि जिसकी मोहब्बत होती है उसी के ख्याल चलते हैं। अगर बीवी की मोहब्बत है तो बीवी के ख्याल, बच्चों की मोहब्बत है तो बच्चों के ख्याल, कारोबार की मोहब्बत है तो कारोबार का ख्याल, और किसी चीज से मोहब्बत है तो उसी का ख्याल, अल्लाह की मोहब्बत है तो अल्लाह ही का ख्याल। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुब्बुद्दुनिया रासु कुल्ल खतिया, इसका शरीक में है हुब्बुद्दुनिया रासु कुल्ल खतिया, तमाम गुनाहों की जड़ दुनिया की मोहब्बत है। दुनिया की मोहब्बत आती है तो सारे गुनाह होते, फिर नमाजें भी छूटेगी, फिर शरीयत छूटेगी, फिर हलाल और हराम की तमीज नहीं रहेगी। हालांकि सुनो शौबुल ईमान में इमाम बयाकी रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत नकल फरमाई हलालुन फीहा हिसाबुन, قال النبي صلى الله عليه وسلم हलालुन फीहा हिसाबुन व हरामुन फीहा अन्नास, अगर हराम माल और हराम चीज है उसके लिए जहन्नम में हिसाब विसाब कुछ नहीं, हलाल है तो उसका भी हिसाब देना पड़ेगा। जो चीज हलाल है अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उसका भी हिसाब देना पड़ेगा, जैसा कि इसी हदीस शरीफ के अगले मजमून में जो बात आएगी माल से मुतालिक जो सवाल होगा हमें कि कहां से कमाया और कहां खर्च किया, ये हलाल का होगा तो भी अल्लाह जल्ला शानू के सामने हमें हिसाब देना पड़ेगा। यही वजह है कि हजरत सहाबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन के दिल से अल्लाह के नबी ने मेहनत करके जिस चीज को खत्म किया वो हुब्बुद दुनिया ही को खत्म किया, आपने और कोई मेहनत नहीं फरमाई, यही मेहनत आपने फरमाई कि साहब ए किराम के दिल से
मोहब्बत को खत्म किया और कैसी मोहब्बत उनके दिलों से खत्म हो गई कि लन तनालुल बिर्र हत्ता तुन्फिकु मिम्मा तुहिब्बून का, कि अल्लाह तुम्हारी महबूब चीज को मांगता है। तो हजरत अबू तलहा रजी अल्लाह तआला ने कीमती से कीमती बाग लेकर नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हो गए। एक और सहाबी के बाद में आता है कि वो अपने बाग में नमाज पढ़ रहे थे और बाग बड़ा गुंजान था और बड़ा फैला हुआ था, और नमाज के दरमियान एक चिड़िया आई और चिड़िया बाहर निकलना चाह रही थी, लेकिन उसके फैलाव की वजह से और गुंजान होने की वजह से वो चिड़िया बाहर न निकल सकी। और नबी उस सहाबी रजी अल्लाह तआला की नजर बार बार चिड़िया की तरफ, जैसे हम खुद मस्जिद में कभी ऐसा होता है कि छिपकली आई और चल रही है तो हमारी नजर उसी पर चली जाती है, या कोई चिड़िया आई और बैठी और इधर उधर भाग रही है तो हमारी नजर उसी पर चली जाती है। सहाबी रजी अल्लाह तआला की नजर उसके ऊपर बार बार गई। नमाज के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज फरमाया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस बात की वजह से मेरी नमाज खराब हुई, मैं इस बात को वक्फ करना चाहता हूं, मैं इस बात ही को देना चाहता हूं। एक नमाज में खुशू थोड़ा सा खत्म हो गया तो आपने दुनिया को खत्म कर दिया, कि यही मेरी बुनियाद बना है। काब इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला की जब तौबा कबूल हुई और कुरान करीम में आपकी तौबा को उतारा गया, वाल सलासतिल्लजीन खुल्लिकू, और जब इनकी लकब ताब अल्लाह, इनकी तौबा कबूल हुई, तो उस मौके पर काब इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया, अल्लाह के हबीब, जब मेरे मौला ने मेरी तौबा को कबूल कर लिया तो मैं अपना सारा माल वक्फ कर देता हूं। आप एक एक सहाबी रजी अल्लाह तआला की जिंदगी और सहाबिया की जिंदगी उठाकर के अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा कि नबी अलैहिस्सलाम ने अपने सहाबा पर जो सबसे बड़ी मेहनत फरमाई थी, वो सबसे बड़ी मेहनत यही थी कि उनके दिलों से ये मोहब्बतें दूर हो जाएं। हुब्बुद्दुनिया रासु कुल्ले खतिया, इसीलिए सूफिया ने इस हदीस शरीफ से आगे एक जुमला बनाया, वइफ्तिराकु हो रासु कुल्ले फजीला व तर्कु हो रासु कुल्ले फजीला। जब नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया हुब्बुद्दुनिया रासु कुल्ले खतिया, दुनिया की मोहब्बत तमाम बुराइयों की गुनाहों की जड़ है, तो सूफिया आगे फरमाते इसकी तशरीह करते हुए, वो हदीस नहीं है, व तर्कुहु रासु कुल्ले फजीला, और अगर दुनिया को छोड़ोगे तो अल्लाह ताला तमाम फजीलतें अता फरमाएंगे, तमाम कामयाबियां अता फरमाएंगे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबे किराम के दिलों से इसी की मोहब्बत को निकाला। इसीलिए हजरत हसन बसरी रहिमहुल्लाह ताला, जो बहुत बड़े ताबेई है, बहुत बड़े ताबेई है, मैं इससे पहले भी उनके मनकबत और फजीलत को जिक्र कर चुका हूं, हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का जुमला, वल्लाह कद अदरकना अक़वामन लव रआउकुम लकालू हाउलाए ला युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। हसन बसरी फरमाते अल्लाह की कसम, अदरकना अक़वामन, हमने ऐसे लोगों को पाया, चूंकि ये बड़े दर्जे के ताबेई है तो ये जो कह रहे हैं वो सहाबा, अदरकना अक़वामन, हमने ऐसे लोगों का पाया, लव रआउकुम, अगर ये तुमको देख ले, यानी वो सहाबा वो कौम, अगर वो तुमको देख ले, लकालू, तो ये कहेंगे कि हाउलाए ला युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, ये वो लोग हैं जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान नहीं रखते, यानी सहाबा हमको देख ले। हसन बसरी कह रहे हैं कि हमने उन सहाबा को पाया है, जो सहाबा तुमको देख ले तो वो यूं कहेंगे कि तुम्हें आखिरत पर ईमान नहीं। ये किस जमाने में हसन बसरी कह रहे हैं? खैरुल कुरून है, सहाबा से मुत्तसिल जमाना है, जिसकी नबी अलैहिस्सलाम ने तारीफ भी फरमाई, खैरुल कुरून करनी, मेरा जमाना, ثم الذين يلونهم تابعين का जमाना, ثم الذين يلونهم तबे تابعين का जमाना। जिस जमाने की नबी ने तारीफ फरमाई उस जमाने के लोगों को हसन बसरी ये कह रहे हैं कि अगर सहाबा तुमको देख लें कि तुम्हें मोमिन नहीं समझेंगे। ये किसने नकल किया है, मैं हवाला भी दे दूं, आमतौर पर यह जुमला तो लोग नकल करते हैं, लेकिन किसने ये जुमला नकल किया आपका? अल्लामा शारानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब लताइफुल मिनन में इस जुमले को नकल किया है कि हमने ऐसे लोगों को पाया
कि अगर वो लोग तुमको देख लें तो तुम्हारे ईमान के कायल नहीं होंगे। उसकी वजह यह है कि हुब दुनिया, दुनिया की मोहब्बत हमारे अंदर ऐसी आ चुकी। जब खैरुल कुरून के जमाने के लोगों को यह बात कही जा रही है तो हम तो 1400 साल पीछे, हमारे अंदर तो कूद कूद कर दुनिया की मोहब्बत आ चुकी। हम किसी को पावसेर देना नहीं चाहते, हम वही चीज देते हैं जो हमें पसंद ना हो, हम वही चीज खर्च करते हैं जो हमें पसंद ना हो, हम अपनी महबूब चीज कभी नहीं देना चाहते। और हाई दुनिया की वजह से हम मरे जा रहे हैं। सूफिया ने लिखा है कि दुनिया साहिरा है, साहिरा का माना जादूगर, दुनिया जादूगर है। और सूफिया फरमाते इसका जादू, ये हारूत और मारूत के सिखाए हुए जादू से खतरनाक है। हारूत और मारूत क्या है? कुरान करीम में तआला जल्ला शानहू ने पहले ही पारे के 11वें रुकू में इस वाकये को नकल किया है कि तआला जल्ला शानहू ने दो फरिश्तों को उतारा था इंसानी शक्ल में, हारूत और मारूत उनका नाम था। वमा युअल्लिमान मिन अहदिन हत्ता यकूला इन्नमा नहनु फितनतु फला तकफुर। www.attableek.com उनके पास जादू था, लोग जादू सीखने के लिए आते थे। तो ये पहले यूं कहते थे कि देखो हम आजमाइश बनकर आए हुए हैं कि कौन इन जादू में पढ़ करके कुफ्र करता है और कौन जो है इस इल्म को नहीं सीखता। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अला उनब्बिउकुम बिअकबरिल कबाइर, मैं तुम्हें बड़े बड़े गुनाह न बताऊं? साहबा ने फरमाया जरूर या रसूलल्लाह। फरमाया शिर्क बिल्लाह बहुत बड़ा गुनाह, व उकूकुल वालिदैन वालिदैन की नाफरमानी बहुत बड़ा गुनाह, व सहर और सहर बहुत बड़ा गुनाह, जादू बहुत बड़ा गुनाह। कुरान की ये आयत बता रही है कि हारूत तो मारूत सीखने वालों को यूं कहते थे ला तकफुर, कुफ्र ना करो। मालूम होता है कि सहर सीखने वाला उसको हलाल समझ करके सीख रहा है और कलेमा से कुफ्र बोल रहा है तो ईमान से निकल जाता है, वो काफिर हो जाता है। फयतअल्लमूना मिन्हुमा मा युफर्रिकूना, अच्छा जब वो सिखाते थे तो उस जादू का असर क्या पड़ता था? फयतअल्लमूना मिन्हुमा मा युफर्रिकूना बिही बैनल मर्इ वज़ौजिही, वो जो जादू सिखाते थे उस जादू का नतीजा क्या निकलता था? बैनल मर्इ वज़ौजिही, मियां बीवी के दरमियान तफरीक जुदाई। मालूम होता है कुरान इशारा करता है कि जादू में वो ताकत है कि शोहर और बीवी के दरमियान इख्तिलाफ पैदा कर, जुदाई पैदा कर। अब आइए इस मजमून पर। सूफिया फरमाते कि हारूत और मारूत का जादू युफर्रिकु बैनल मर्इ वज़ौजिही और दुनिया का जादू युफर्रिकु बैनल अब्दि व बैन अल्लाह तआला। दुनिया इतनी बड़ी जादूगर है, इतनी बड़ी जादूगर है कि इंसान और अल्लाह के दरमियान जुदाई हो जाती, तफरीक हो जाती है अपने रब के साथ, अपने मौला के साथ, अपने खालिक के साथ, अपने मालिक के साथ, अपने पालनहार के साथ। और जब अल्लाह ही से तफरीक हो गई हुब्बे दुनिया की वजह से, दुनिया की मोहब्बत की वजह से, तो फिर मालिक का रहम कहां उतरेगा? मालिक का करम कहां उतरेगा? मालिक की इनायतें कहां उतरेगी? मालिक की तरफ से प्यार मोहब्बत दुलार कहां उतरेगा? फिर उसकी तरफ से इस तफरीक की बुनियाद पर नतीजा यह होगा कि दुनिया में जब तफरीक बैनल मर्इ वज़ौजिही होता है तो एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। ये दुनिया की मोहब्बत हमें जब अपने रब से जुदा कर देती है और तफरीक कर देती है तो फिर अल्लाह की तरफ से हालात उतरते हैं, मसाइब उतरते हैं, परेशानियां उतरती हैं, जुल्म उतरते हैं, न मालूम क्या क्या बलाएं और वबाएं उतरती हैं, कैसे कैसे साजिशें और प्लान उतरते हैं, ये सब अल्लाह की तरफ से। एक रात नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सोए हुए थे, उठे तहज्जुद में थे और फरमाया मेरी घरवालियों को जगाओ। हजरत फरमा रहे, बुखारी शरीफ की रिवायत है, मेरी घरवालियों को जगाओ इसलिए कि आज की रात में अल्लाह ने बहुत सारे खजानों को भी उतारा, यानी अच्छी चीज, उन जिल फितन और फितनों को भी उतारा।
گھر والیوں کو اس لیے جگاؤ کہ خیر مانگے اور فتنوں سے پناہ چاہے. آپ انداز لگائیں کہ فتنے بھی وہیں سے اترتے ہیں. دنیا کی کوئی طاقت فتنہ نہیں کرتی, فتنے کا نزول بھی اللہ ہی کی طرف سے. ساری باتوں کا نزول خیر کا بھی, شر کا بھی, اچھائی کا بھی, برائی کا بھی, فتنوں کا بھی, بلاؤں کا بھی, وباؤں کا بھی, ساری باتوں کا نزول آسمان ہی سے ہوتا ہے. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں, ہاروت و ماروت کا جو جادو تھا وہ تو یفرق بین المرء و زوجہ, لیکن دنیا جو جادوگر ہے وہ اتنی محبت ہمارے اندر ڈال دیتی ہے, اتنی محبت ہمارے اندر ڈال دیتی ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری تفریق ہو جاتی ہے اپنے رب کے ساتھ, اپنے مولا کے ساتھ جدائی ہو جاتی ہے, اور جس کے نتیجے میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ پھر اللہ کی طرف سے جو محبت, جو پیار, جو دلار ملنا چاہیے وہ ہمیں نہیں ملتا. اسی لیے مورخین نے ایک عجیب و غریب بات نقل کی کہ غزوہ بدر کے اندر ابو جہل جو سردار تھا, امیہ ابن خلف ابو جہل کے پاس آیا شروع ہونے سے پہلے جنگ کے, اور کہنے لگا کہ امیر الوادی, امیر الوادی وادی کا معنی مکہ, اے وادی کے امیر, اے ہمارے سربراہ, آج ہم محمد اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ جان توڑ کر لڑیں گے, خوب مقابلہ کریں گے, آپ جیسے کہیں گے اس کے مطابق چلیں گے, لیکن آپ اتنا تو بتائیں کہ محمد واقعتاً سچا ہے یا جھوٹا ہے. مورخین نے لکھا ہے کہ ابو جہل نے اس وقت کہا تھا کہ محمد 100% اپنے دعوے میں سچا ہے اور وہ نبی ہے اور وہ میں جانتا ہوں, لیکن ہم اس لیے مقابلہ کر رہے ہیں اور اس کی بات کا اقرار نہیں کر رہے ہیں کہ ہماری سرداری چلی جائے گی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقرار سے روکنے والی چیز تھی وہ حب الدنیا تھی, یہ دنیا کی محبت تھی. اسی دنیا کی محبت نے اس کو ایمان کے قریب نہیں جانے دیا, نتیجہ یہ ہوا کہ وہ دائمی طور پر جہنم کا مستحق ہو گیا. امیہ ابن خلف دائمی طور پر جہنم کا مستحق ہو گیا, عتبہ اور شیبہ اور ولید دائمی طور پر جہنم کے مستحق ہو گئے. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ اتنی بڑی ساحرہ ہے, اتنی بڑی ساحرہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی اس کے سحر, یعنی دنیا اتنی بڑی جادوگر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی جادوگری سے ہماری حفاظت فرمائے. پھر میرے بھائیوں اور میری بہنوں, ایک بات مجھے یہ بھی کہنا ہے کہ دنیا کا بدل موجود ہے, لیکن دنیا کے خاطر جس آخرت کو چھوڑ رہے ہیں اس کا بدل نہیں ہو سکتا. دنیا کا بدل موجود ہے, بیٹا مر گیا, اللہ نے دوسرا بیٹا بھی تو دیا ہے, بیٹی کا انتقال ہو گیا, اللہ نے دوسری بیٹی بھی تو دی ہے, بیوی کی موت ہو گئی, اگر تو شادی کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ نے تجھے اور عورت بھی دی ہے, شوہر کا انتقال ہوا, اگر تو نکاح کرنا چاہے تو اللہ تعالیٰ تجھے دوسرا شوہر بھی دے گا, تیری دکان کا کوئی مسئلہ ہو گیا, اللہ کل کو پھر کہیں نہ کہیں سے تیری روزی روٹی کا انتظام کرے گا. دنیا میں فوت ہونے والی چیز کا بدل موجود ہے, لیکن ایمان اور اللہ اگر زندگی سے فوت ہو گیا تو اس کا کوئی بدل نہیں, بس پھر ہمیشہ کے لیے جہنم ہے. اسی لیے شاعر کہہ رہا ہے لکل شعین ادا فارت ہو ایوزن, لکل شعین ادا فارت ہو ایوزن, وليس لله ان فارقته من عوض, تمام چیزیں اگر تجھ سے جدا ہو جائے تو اس کا عوض موجود ہے, لیکن اگر اللہ تجھ سے جدا ہو گیا, اللہ ہی کی بغاوت ہو گئی, تو پھر اس صورت میں اس کا بدل کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے, اور پھر اس مسئلے پر اگر غور کریں کہ جس حب دنیا کے خاطر ہم مرے جا رہے ہیں وہ موت کے موقع پر ہم سے جدا ہو جاتی ہے, اور جو ایمان اور اعمال صالحہ سے محبت کرنے والے ہیں ان کا ایمان اور اعمال صالحہ موت کے بعد بھی ساتھ جاتا ہے. اب غور فرمائیں کہ جب انسان کا جنازہ چلتا ہے, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کا جب جنازہ چلتا ہے تو اس کے ساتھ تین چیزیں چلتی ہیں, ایک اس کے رشتہ دار آل اولاد وہ ساتھ جاتے ہیں, ایک اس کا مال جتنا بھی ہے چادر کی شکل میں, رضائی کی شکل میں جاتا ہے, لیکن اور تیسرے اس کے اعمال, تین چیزیں ساتھ جاتی ہیں.
حکیم الاسلام حضرت قاری طیب صاحب نور اللہ مرکزہ نے اس روایت کو بہت اچھے پیارے انداز میں سمجھایا. حضرت فرماتے ہیں کہ ایک آدمی مر رہا تھا, اس کے تین بھائی تھے. اس نے اپنے بڑے بھائی کو بلایا اور یوں کہا کہ بڑے بھائی, میں نے زندگی بھر تیرے ساتھ وفاداری کی, تیرا تعاون کیا, تیری مدد کی, اور تیرے خاطر میں نے سب کچھ قربان کیا, حتیٰ کہ میری جان نچھاور کر دی تیرے لیے. ہائے ہائے, میں نے میری رات کو رات نہیں سمجھا, میں نے میرے دن کو دن نہیں سمجھا, بس میں تیرے ہی لیے دوڑتا رہا دوڑتا رہا دوڑتا رہا ہر وقت. آج میں مر رہا ہوں, میری کچھ مدد کرے گا تو؟ بڑا بھائی کہتا ہے کہ میں کیا مدد کروں, میں کچھ نہیں کر سکتا, بہت بہت تو اتنا ہوگا کہ جب تک آپ کی آنکھ کھلی رہے گی آپ مجھے دیکھتے رہیں گے, میں آپ کے قریب بیٹھوں گا, اور جب آپ کی آنکھیں بند ہو جائے گی تو میں اٹھ جاؤں گا. اس نے اپنے دوسرے بھائی کو بلایا جو اوسط تھا, جو دوسرے نمبر کا تھا, اس کو بلایا, اور اس کو بلانے کے بعد یوں کہا کہ میرے بھائی, میں نے تمہاری بہت خدمت کی, رات دن ایک کر دیا, میں نے اپنی نیند کو قربان کیا, اپنے دن کو قربان کیا, ہر وقت میں تمہاری فکروں میں رہا, آج میں مر رہا ہوں, میری مدد کچھ کرو گے؟ وہ کہیں گے بھائی جان ہم آپ کی کیا مدد کریں. بعض جملوں میں بتایا کہ اپنے بیٹوں کو بلایا, یعنی یہ مثال بیٹوں سے سمجھائی کہ پہلے بڑے بیٹے کو بلا کر کے کام میری مدد, تو بڑا بیٹا کہتا ہے میں کچھ نہیں کر سکتا ہوں, جب تک آنکھ کھلی رہے گی آپ مجھے دیکھتے رہو گے, آنکھ بند ہو گئی مسئلہ ختم, میں اٹھ جاؤں گا. اور دوسرے بیٹے نے کہا کہ ہم کیا مدد کریں, بہت بہت تو اتنا کریں گے کہ آپ کی آنکھ بند ہوگی تو ہم آپ کو لے کر کے چلیں گے, قبرستان پہنچائیں گے, آپ کی تدفین کریں گے, اسے آگے ہم کچھ نہیں کر سکتے. پھر انسان اپنے چھوٹے بیٹے کو بلاتا ہے اور کہتا ہے بیٹے میں نے تیرے حق ادا نہیں کیے, تجھ پر بڑا ظلم کیا, تیرے حقوق میں نے پورے نہیں کیے, میں نے تجھ کو بہت ستایا, لیکن مجھے امید ہے کہ آج تو ہی میری مدد کرے گا, اس لیے کہ چھوٹے بیٹے کو باپ سے محبت ہوتی ہے. تو بیٹا کہنے لگا ابا جی آپ نے میرے اوپر ظلم کیا, سب کچھ کیا, لیکن میں آپ کے خلاف ورزی نہیں کروں گا, میں آپ کا تعاون کروں گا, آپ کی مدد کروں گا, حتیٰ کہ آپ کی قبر میں بھی آپ کے ساتھ رہوں گا اور آپ کو بچانے کی کوششیں کروں گا, یہاں تک کہ حشر میں بھی ساتھ رہوں گا. اس مثال کو سمجھاتے ہوئے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس روایت میں یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ انسان جب مرتا ہے تو موت کے موقع پر وہ بڑے بیٹے کو بلاتا ہے یا بڑے بھائی کو, بڑے بیٹے کو بلاتا ہے, انسان کا بڑا بیٹا انسان کی دولت ہے, یہ اپنی دولت کو بلا کر کے کہتا ہے کہ میں نے ساری زندگی تمہارے لیے قربان کر دی, دوڑتا رہا کمانے کے لیے, یہاں سے وہاں یہاں سے وہاں, رات دن میں تمہارے پیچھے دوڑتا رہا, اور تمہاری حفاظت میں میں نے زندگی کو ختم کر دیا, تم میری کچھ مدد کرو گے؟ تو دولت کہہ دیتی ہے کہ ہم کچھ مدد نہیں کر سکتے, جب تک تیری آنکھ کھلی رہے گی تو اپنے بنگلے کو, کار کو, گاڑی کو, اپنے زیورات کو, اپنے کباب کو, اپنی الماریوں کو, اس میں رکھے ہوئے پیسوں کو, تیری آنکھ کھلی رہے گی تو دیکھتا رہے گا, جہاں تیری آنکھ بند ہو گئی تیرا میرا مسئلہ ختم, اب میں تیرا نہیں تیرے وارثوں کا, بس مسئلہ ختم. تو پھر انسان مایوس ہو کر کے اپنے دوسرے بیٹے کو بلاتا ہے, درمیانہ بیٹے کو بلاتا ہے, اب درمیانہ بیٹے کو بلا کر کے اس سے کہتا ہے میرے بیٹے تم کچھ مدد کرو گے؟ وہ ہے انسان کی اولاد. آل اولاد کو انسان موت سے پہلے کہتا ہے کہ میں ساری زندگی تمہارے لیے دوڑتا رہا, میری اولاد کے لیے مکان بنا دوں, میری اولاد کا فیوچر بن جائے, مستقبل بن جائے, میری اولاد کی جائیداد بن جائے, ان کی دکانیں بن جائیں, ان کے کاروبار بن جائیں, تم چھوٹے تھے تو میں گود میں لے کر کے تمہیں بھاگتا رہا, میں نے اپنی نیند تمہارے لیے قربان کر دی اور اپنا دن قربان کر دیا, ہائی میری اولاد, ہائی میری اولاد, ہائی میری اولاد, او میری بیوی, او میرے شوہر, میں تمہارے لیے ساری زندگی دوڑتا رہا, آج میں مر رہا ہوں, کچھ مدد کرو گے؟ اولاد کا جواب ہوتا ہے بزبان حال,
अब्बा जी हम क्या मदद कर सकते हैं, न आम की सकरात में कोई मदद कर सकते हैं, न नजा में कोई मदद कर सकते हैं, बहुत बहुत तो आपके पास बैठेंगे, यासीन शरीफ पढ़ेंगे, कलमे की तलकीन करेंगे, आंखें बंद हो गई, हम आपको नहलाकर, गुसल देकर, कफन पहनाकर हम आपको लेकर के चलेंगे, कब्र में उतार देंगे, बंद कर देंगे, इससे आगे हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते, आप जाने और आपके आमाल जाने। इंसान मायूस हो जाता है अपने अहलो अयाल से भी, मौत से पहले इंसान मायूस हो जाता है। इसीलिए हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाप में कुरान करीम ने नकल फरमाया कि क्या तुम हाजिर थे जब याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों को नसीहत फरमा रहे थे, इज़ हज़र याकूब अल मौत, याकूब अलैहिस्सलाम के सारे बेटे आपकी मौत के मौके पर खड़े हैं, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने मरने से पहले ये नहीं कहा मेरे बेटों बैंक बैलेंस देख लेना और दुकानें देख लेना और कारोबार देख लेना और मैं सब कुछ छोड़ करके जा रहा हूं, ना ये नहीं कहा मा ताबुदून मिन बादी, ओ मेरे लाल मेरे बच्चों तुम बताओ कि मेरे मरने के बाद तुम किसकी इबादत करोगे, फिसल तो नहीं जाओगे, गलत रास्ते पर तो नहीं चले जाओगे, गलत तरीक पर तो नहीं चले जाओगे। बहुत बड़ा आलमिया है, आज माँ बाप मेहनत से हलाल रकम कमाते हैं, खूब हलाल, बिल्कुल हलाल है, बड़ी मेहनत की रकम है, लेकिन औलाद को चूंकि दीन की तालीम नहीं दी और दुनिया की तालीम खूब दी है और औलाद चूंकि दीनी तालीम से महरूम है, जिसके नतीजे में बाप की हलाल रकम औलाद हराम कामों में इस्तेमाल कर देती है। यह अलमिया है, आज माफ फरमाए, बहुत सख्त अलमिया है। एक बाप ने कितनी मेहनतों से हलाल कमाई को जमा किया था और ख्याल था कि मेरी रकम हलाल है, लेकिन औलाद को चूंकि दीन नहीं पढ़ाया, सिर्फ नरी तालीम दुनिया की, उसको ग्रेजुएट तो बना दिया, उसको ऊंचे ऊंचे ओहदे और डिग्रियां दिला दी, लेकिन उसके पास कुरान नहीं, हदीस नहीं, अल्लाह का इल्म नहीं। और जब ऐसे ही उलूम होते हैं तो फिर वो लोग इस्लाम के ऊपर इश्काल भी करते हैं, जैसे आजकल एक साहिब ने इसी हिंदुस्तान में इश्काल किया है कि लाउड स्पीकर पर अजान नहीं होना चाहिए मुस्लिम होकर के, और वो कह रहा है कि इससे लोगों को तकलीफ होती है। ये वही लोग हैं जो मुसलमान का लिबास पहन करके इस्लाम को बदनाम करना चाहते हैं। ये कब होता है, जबकि दीनी मिजाज नहीं और माँ बाप ने दीनी इल्म नहीं दिया, माँ बाप ने दीन नहीं पढ़ाया, तो माँ बाप के हलाल की कमाई को वो औलाद हराम के कामों में इस्तेमाल कर लेती है। अब सुनो पेरेंट्स और माँ बाप, आपकी कमाई तो हलाल की थी लेकिन औलाद को दीनी तालीम न होने की वजह से उन्होंने नाजायज फहश उरियानियत बेहयाई और गंदे कामों में खर्च किया, तो इसके गुनहगार वालिदैन भी होंगे कि आपने अपनी हलाल कमाई को हराम में धकेल दिया, नाजायज जगहों पर धकेल दिया। तो हकीकत यह है कि हुब्बुद दुनिया जो है वो एक बड़ी खतरनाक चीज है, इसलिए हमें चाहिए कि हम हुब्बे दुनिया से, मैं ये नहीं कहता हूं कि हुब्बे दुनिया का मतलब दुनिया छोड़ दो, ये नहीं, हुब्बे दुनिया का मतलब जो दुनिया तुम्हें अल्लाह से गाफिल कर दे, वो है हुब्बे दुनिया। हुब्बे दुनिया का मतलब दुनिया कमाना नहीं है, हुब्बे दुनिया का मतलब वो दुनिया चाहे 100 रुपए की क्यों ना हो लेकिन अल्लाह की यादों से गाफिल कर देती है तो वो दुनिया है। और इंसान लाखों कमा ले हलाल का जायज, लेकिन अल्लाह की यादों में मस्त रहता है तो वो करोड़ों होने के बावजूद दीनदार है, वो दुनियादार नहीं है। चिश्त दुनिया अस खुदा गाफिल बुदन, अल्लामा रूमी फरमाते हैं चिश्त दुनिया, दुनिया क्या है, अस खुदा गाफिल बुदन, दुनिया से गाफिल होने का नाम दुनिया है। नह के माशो नकर ओ फर्जंदो जन, कपड़ा लत्ता बीवी बच्चों का नाम, मकान बंगला जायदाद का नाम दुनिया नहीं है, ये दुनिया नहीं है, गफलत का नाम दुनिया है। एक इंसान हलाल के लाखों कमाता है, कारोबार है, हमारे अकाबिर के कारोबार से बड़े परे सैयदना अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह, एक मर्तबा का वाकया है कि वो फरमाते हैं कि मैं आलम गुनूदगी में था और मैंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
पांव मुबारक मेरी गर्दन पर है और मुझे यूं कहा गया कि सारे औलिया का तुझे सरदार बनाया गया। उस जमाने का एक बुजुर्ग यूं कह रहा है कि सबके ऊपर अब्दुल कादिर जीलानी की सरदारियत होगी लेकिन मुझ पर नहीं, अल्लाह ने उस बुजुर्ग को कुफ्र पर मोल दी। ऐसे भी वाकयात है। लेकिन अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह थोकबंदी और होलसेलर व्यापारी थे, बहुत बड़ा कारोबार था। तो क्या वो दुनियादार थे? अबू हनीफा बहुत बड़े कारोबारी आदमी थे, क्या वो दुनियादार थे? नहीं। दुनिया नाम है अल्लाह से गफलत का। 100 रुपए मेरे पास हो लेकिन मैं अल्लाह से गाफिल, नमाजों की तरफ मेरा दिल नहीं, मैं नमाज छोड़ता हूं तो मैं पक्का दुनियादार हूं। और मेरे पास हलाल के लाखों हैं, कारोबार करता हूं तो करोड़ों होते हुए भी दीनदार। ये है दुनिया का मतलब। तो फरमाया कि इंसान मौत के मौके पर बड़े बेटे को बुलाता है, यानी अपनी दौलत को, वो कहते हैं हम कुछ नहीं कर सकते। दरमियानी बेटे को बुलाता है यानी अपनी आल औलाद को कि मेरी मदद, का कुछ नहीं, कब्र तक आएंगे, उतार कर चले आएंगे। अब इंसान अपने आमाल को बुलाता है जो इंसान के छोटे बेटे, और छोटे बेटे को बुलाकर के यूं कहता है मेरे बेटो, मेरे बेटे, मैंने तुझ पर तो बहुत जुल्म किया, तेरे हक अदा नहीं किए, कमा हक का नमाज नहीं पढ़ी, रोजा नहीं रखा, मैंने अपने उम्र को गलत जगहों पर जाये किया, लेकिन मुझे उम्मीद है बेटे तू छोटा है, छोटे बेटे को बाप से मोहब्बत होती है, यकीनन तू मेरी मदद करेगा। तो इसके आमाल इसको यूं कहते हैं, ए इंसान, अगरचे तूने मेरे हकूक पूरे नहीं किए, मैं टूटे फूटे होने की शक्ल में हूं, लेकिन तू फिक्र न कर, जहां तुझे तेरी औलाद छोड़ करके चली जाएगी, तेरी दौलत छोड़ करके चली जाएगी, वहां तेरे अमाल तेरे साथ चलेंगे। मैं कब्र में भी तेरे साथ रहूंगा, हशर में भी तेरे साथ रहूंगा, मुझसे बन पड़ेगा इतनी मैं तेरी मदद करूंगा, कब्र में भी अजाब को आने नहीं दूंगा और हशर में भी अजाब को आने नहीं दूंगा, मेरे बस में जितना होगा मैं तेरी मदद करूंगा। तो मेरे भाइयों, हकीकत यह है कि उम्र अल्लाह ताला की एक बहुत बड़ी नेमत है। हमें चाहिए कि अपने उम्र की, अपनी जिंदगी की कदर करें जो अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई, और इसकी शुक्रगुजारी करें। और शुक्रगुजारी यह है कि अल्लाह की इताअत करें, अल्लाह की बगावत से, नाफरमानियों से, गुनाहों से अपने आप को बचाएं। शुअबुल ईमान की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कयामत के दिन लैस यतहसरु अहलुल जन्नति, अहले जन्नत पर हसरत की कोई घड़ी नहीं होगी, यानी अहले जन्नत किसी चीज पर हसरत नहीं करेंगे, मगर किस पर हसरत करेंगे, इल्ला साअतन मर्रत बिहिम बिगफला फिर दुनिया, मगर उस घड़ी पर हसरत करेंगे जन्नत मिलने के बावजूद भी कि जो दुनिया में घड़ी गफलत के साथ गुजरी, जो आज हम गफलत के साथ गुजार रहे ना, कभी ओतों पर, कभी चकलों पर, कभी कहां कभी कहां, कभी ईरान तुरान की बातों में, कभी बकवास में जो अपना वक्त जाये कर रहे हैं, जन्नती जन्नत में जाने के बावजूद इन घड़ियों पर जो गफलत के साथ दुनिया में गुजार कर आया, अफसोस करेगा और अल्लाह से यूं कहेगा, ए अल्लाह मुझे दोबारा जन्नत दुनिया में भेज दे ताकि वो गफलत वाली घड़ियों को कवर करके आऊं। उस मौके पर अल्लाह की तरफ से जवाब होगा, मैंने मेरे नबियों को बताने के लिए भेजा था लेकिन तुझे यकीन नहीं आ रहा था। आप अंदाज लगाए कि जन्नती जन्नत में जाने के बावजूद जिस चीज पर अफसोस करेगा वो है दुनिया की गफलत, तो कितनी बड़ी चीज। इसीलिए सूफिया लिखते हैं, एक है हुकूकुल औकात और एक है हुकूकुल्लाह फिल औकात। ये सूफिया की इस्तिलाह है, इसको समझने के लिए मैं एक आम फहम जबान में आपको समझाऊं। एक है हुकूकुल औकात और एक है हुकूकुल्लाह फिल औकात। सूफिया कहते हैं हुकूकुल्लाह फिल औकात की तलाफी मुमकिन है लेकिन हुकूकुल औकात की तलाफी मुमकिन नहीं। क्या मतलब है हुकूकुल्लाह फिल औकात का? मतलब वक्त में जो अल्लाह का हक है, मसलन ईशा की नमाज का वक्त हुआ, इसमें अल्लाह का हक आया कि मैं ईशा की नमाज पढ़ू। अब अगर मैंने ईशा की नमाज नहीं पढ़ी तो इस सूरत में इसकी कजा से भी तलाफी हो सकती है। ये है हुकूकुल्लाह फिल औकात, औकात में जो अल्लाह का हक है
उसकी तलाफी मुमकिन है। रमजान में बीमारी अलालत ज़ौफ की बुनियाद पर रोजा नहीं रख सकता, बाद में अदा कर लूंगा, हुकूकुल्लाह फिल औकात। ज़कात किसी मजबूरी से नहीं दे सकता, रमजान के बाद दे दूंगा। किसी वजह से मैं इस साल हज नहीं कर सका, अगले साल कर लूंगा, ये हुकूकुल्लाह फिल औकात। लेकिन हुकूकुल औकात इसकी तलाफी मुमकिन नहीं। ये जो इस वक्त अभी घड़ी चल रही है और ये 11:15 हुए, ये जिंदगी भर में अगर मैंने आज के ये 11:15 बेहयाई में, बकवास में, गीबत में, गुनाह में, नाफरमानी में अगर गुजार दिया आज का टाइम, पूरी जिंदगी पूरी हो जाएगी, अब मैं इसकी तलाफी नहीं कर सकता। ये है हुकूकुल औकात। हुकूकुल औकात की तलाफी नहीं हो सकती, हुकूकुल्लाह फिल औकात की तलाफी हो सकती है। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, हुकूकुल औकात की तलाफी से अपने आप को बचाओ। बहुत बेहतरीन उम्र मिली है, खूबसूरत उम्र अल्लाह ताला ने अता फरमाई है, फुर्सत का वक्त अल्लाह ताला ने दिया है, उसकी यादों के लिए बहुत जबरदस्त अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है। अब तआला जल्ला शानु फरमाते हैं, इन्ना समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइक कान अन्हु मसूला। सुनो कान खोल कर, मैं मेरी जात को भी कह रहा हूँ और आपको भी कह रहा हूँ। अल्लाह कहता है, इन्ना समा वल बसर वल फुआद, तेरे कान, तेरी आंखें और तेरा दिल, वल फुआद, कुल्लु उलाइक कान अन्हु मसूला, कयामत के दिन इन तमाम के सिलसिले में तुझसे सवाल होगा कि तेरी आंखें तूने कहां चलाई थी, गंदे कामों में, नाजायज कामों में, और तेरे कानों को तूने कहां लगाया था, गायनों में, गीबतों में, बुराइयों में कहां लगाया था तूने अपने कानों को। इन समा वल बसरा, आंखों को, वल फुआदा, और इस दिल को तूने कैसी गंदी सोचों में लगाया था या अच्छी सोचों में लगाया था, अल्लाह की बातें आती थी या नफरतों की बातें आया करती थी। कुल्लु उलाइक कान अन्हु मसूला, सवाल होगा। आज मैं नहीं कह रहा हूं, कुरान की आयत है, इन समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइक कान अन्हु मसूला। कयामत के दिन पूछा जाएगा हमारे कानों से, हमारी आंखों से, हमारे दिल से कि तुम मर्जी मौला पर चल रहे थे या गैर मर्जी मौला पर चल रहे थे। यही हुब्बे दुनिया है जो इंसान को दीनी कामों से भी रोकती है, दीनी मजलिसों से भी रोकती है। बहुत सी जगहों पर दीनी मजलिस होती है, लेकिन बहुत सारे मालदार लोग, बहुत सारे ओहदेदार लोग वहां नहीं जाते। क्यों नहीं जाते? इसलिए कि हुब्बे दुनिया ने, ओहो मैं तो बहुत बड़ा हूं, मैं क्यों जाऊंगा। कुरान इसको भी नकल कर रहा है, इन्नल इंसान लयतगा अर्राह उस्तगना। इसी जुमले की तरफ, इसी हालत की तरफ अल्लाह ताला इशारा कर रहा है, इन्नल इंसान लयतगा, बहुत बहुत ही ज्यादा तुगयानी और बेहयाई पर उतर जाता है। और मेरी दुनिया, मेरी शोहरत, मेरी इज्जत, मेरा मकाम और ये तमाम चीजें उसको अहलुल्लाह के पास जाने से भी रोकती है, अल्लाह वालों की सोहबत में बैठने से भी रोकती है, नेक मजालिस से भी रोकती है और तमाम अच्छी जगहों से इसकी शोहरत, इसकी दौलत, इसका ओहदा और इसका मकाम जो है उसको रोकता है। इसलिए हम तमाम को अहलुल्लाह की सोहबतों में रहना चाहिए, बुजुर्गों की सोहबतों में रहना चाहिए, अल्लाह वालों की सोहबत में रहना चाहिए। इसकी बुनियाद पर हमारा दिल बनता है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला इन फिल जसद मुज़गा इज़ा सलहत सलहल जसद कुल्लु व इज़ा फसदत फसदल जसद कुल्लु अला वही अल क़ल्ब। फरमाया, तुम्हारे बदन में गोश्त का लोथरा है, उसको दिल कहते हैं, वो अमीर है, वो इमाम है, वो बादशाह है। जब वो सही चलता है तो इस सूरत में पूरा बदन सही चलता है, और वो गलत चलता है तो इस सूरत में पूरा बदन गलत चलता है। वो तुम्हारा दिल है, दिल को बनाने की जरूरत है, और दिल बनेगा दिल वालों के पास, जिनके दिल बने हुए हैं, जो सादिकीन में से हैं। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह वकूनु मअस सादिकीन, ईमान वालों तक़वा इख्तियार करो और सच्चों के साथ रहो। तो जो सच्चे हैं, जो अहलुल्लाह है, जो अल्लाह वाले हैं, जो तक़वा वाले हैं, जिन्होंने अपने दिल को सजाया और बनाया है, उन अहलुल्लाह के पास रहने से हमारा दिल बनेगा। इसलिए कि ये मसला मशहूर है कि जैसे लोगों के पास बैठते हैं वैसे सिफात हम में मुंतकिल होते हैं। तो अच्छों की सिफत में, तकवा वालों की सिफत में बैठने से हमारे अंदर तकवा आएगा, और जब तकवा आएगा तो हम अपने उम्र की, अपनी जिंदगी की कदर समझेंगे। अल्लाह जल्ला शानहू
इस मुबारक जिंदगी को जो अल्लाह ने बहुत प्यारी जिंदगी अता फरमाई है, अल्लाह हमें इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमाए। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम बि रहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिही व सहबिही अजमाईन। اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره توفنا مسلما والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامه ولا مخزومين سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم اشف مرضانا واشف مرضى المسلمين اللهم ارحم موتانا وارحم موتى المؤمنين اللہ مسلمانوں پر رحم و کرم کا معاملہ فرما ظلم و تشدد سے مسلمانوں کی حفاظت فرما اے اللہ مبارک مہینے میں ہم بھکاری اور مسکین اور مستر اور بے چین بن کر تیرے در پر اے اللہ سائل اور سوالی بن کر کے آئے ہوئے ہیں اے اللہ مسلمانوں کی مظلومیت پر رحم فرما دے رحم و کرم کا معاملہ فرما ظلم و بربریت کو ختم فرما اے اللہ ان کو ہدایت عطا فرما اور مظلوم کی مظلومی پر رحم فرما دے مولا ہمارے پاس تیرے علاوہ کوئی نہیں رہا ہے تو ہی ایک معین و مددگار ہے جو ہماری مدد کرتا ہے اے اللہ تو نے خود قرآن میں کہا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ مانگنے والا آئے تو اس کو واپس نہ کرو اس کو نہ جھڑکو اللہ ہم بھی تو تیرے در کے مانگنے والے ہیں جو تجھ سے سوال کر رہے ہیں اے الہ العالمین ہماری مظلومیت پر رحم فرما رحم و کرم کا معاملہ فرما اے اللہ اس بربریت اور ظلم کو دنیا سے ختم فرما اے اللہ اس بلا اور وبا کو ختم فرما اور آپس میں محبت اور اتفاق اور اتحاد اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ہم کو توفیق عطا فرما اپنی زندگی کی اصلاح کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں صالحین کے زمرے میں شریک فرما اللہ ہمیں صالحین کے زمرے میں شریک فرما اللہ ہمیں صالحین کے زمرے میں شریک فرما اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا Allah.